हाय दोस्तों, मेरा नाम है शौकत रज़ा और आप देख रहे हैं MS ब्लॉगर। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि नोट 5 प्रो को पूरा कैसे खोला जाता है। मेरे पास एक नोट 5 प्रो का हैंडसेट है। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि पूरे फ़ोन को कैसे खोलते हैं। तो दोस्तों चलो चलते हैं, शुरू करते हैं इस वीडियो को।